ये वीडियो उन सेटों के लिए है जो सेट किसी ड्राइवर और ऑपरेटर को पेमेंट रोक लेते हैं और पेमेंट नहीं देते हैं। तो उन सेटों से मैं एक बात बताना चाहता हूँ। एक बात बताइए सेठ, आप किसी ड्राइवर और ऑपरेटर को बुलाते हैं और काम करवाते हैं और 3 से 4 महीना का सैलरी रख लेते हैं और 4 से 5 हज़ार रुपये धरा देते हैं, बोलते हैं कि घर चले जाओ। क्या ये आपको अच्छा लगता है? आप कभी ये सोचे होंगे कि उसके पास क्या मजबूरी है, उसका परिवार कौन सी स्थिति में है? आप कभी ये सोच भी नहीं सकते हैं, क्योंकि आपके ऊपर वो कभी आया ही नहीं है। और जो सेठ किसी की मजबूरी समझते हैं ना, वो सेठ किसी ड्राइवर और ऑपरेटर को पेमेंट रुकता ही नहीं है। वो पूरा सैलरी उसको कर देते